फार्म पर ही फीड तैयार कर रहे हैं। राम राम भाइयों, आप सबका स्वागत करता हूं एक और न्यू वीडियो में। हम फार्म पर ही फीड तैयार करेंगे, घर की चीज़ों से ही यूज़ करेंगे। अपने फीड में होगी एक तो उड़द चूली और मक्के का दलिया, जौ का दलिया। ये चीज़ें बेस्ट रहती है। इन्हों को सबको एक बड़े से पाल पे ले लिया है मैंने। अब मिक्स करूँगा इन्हों को। उसमें मिनरल भी मिलाएंगे और नमक तो अनिवार्य है, और एक और मीठा सोडा जो आपकी गायों का पाचन शक्ति बढ़ाएगा। अब सब मिला लिया है। अब मिक्स करूँगा इसको, फिर कट्टे भरने हैं इनके। कट्टे में भर रहा हूँ फीड। कुछ इस प्रकार का अपना फीड है, और आप भी घर पे बना सकते हो ऐसा फीड।